आती है। कई बार आजकल सर्दियां हैं, खांसी ठीक नहीं हो रही, तो इसके लिए एक छोटा सा फार्मूला है कि आप इसके लिए क्या कर सकते हैं कि 1 ग्राम अजवाइन, 2 ग्राम मुलट्ठी और एक चित्रक मूल आती है 1 ग्राम, वो लेके और पानी में उबाल लेते हैं, रात को सोते टाइम इसका प्रयोग करते हैं तो आपकी खांसी 2-3 दिन में ही बिल्कुल ठीक हो जाती है। आप इसका प्रयोग कीजिए। आप याद रखेंगे हमेशा करनाल प्लस को और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे और अपने दोस्तों को ज़रूर बताएंगे कि हमारी खांसी इस फार्मूले से बिल्कुल ठीक हो गई है, जो कहीं भी ठीक नहीं हो रही थी।